नमस्कार मु ज्योति आपन को स्वागत करुच्ची रहस्य ओडिया टीवी रो ए एपिसोड को। तेबे आज आमे कथा हबा केमिति गोटे व्यक्तिर स्वभाव जानि परिबे तार छिंकरु। तेबे देरी न करी आसंतु आरंभ करबा। विभिन्न कारणरू हमकु छिंक आसीथाय। विभिन्न व्यक्ति विशेषज्ञ क्षेत्र रे छिंकिबार तरीका किछि अलग प्रकार रो होइताय। तेबे साधारणतः छिंकिबा बेले आ छु बोली शब्द होइताय। यही छिंकिबा को नहीं आम संस्कृति रे शुभ अशुभ विचार मध्य करा जाए। स्थान काल पात्र निर्विशेष रे छिंकिबा को नहीं लोक मानक मन रे नाना प्रकार मनोभाव सृष्टि होता है। आपण हुए तो जानि नथिबे ए छिंकिबा शब्द आ छुरु जणे अन्य जनकर व्यक्तित्व को परखि परिथाय। केवल एतिकी नुहे केउ बार रे केउ दिग को छिंकिले कौन घटिबार आशंका थाए ताहा मध्य स्पष्ट जणा जायताय। तेबे देरी न करी आसंतु आरंभ करिया। एक रे नाइस निकर एभली छिंकुथिया व्यक्ति साधारणतः भद्र व्यक्ति होइथांती। सेमानकु छिंक लागिले सेमाने साधारणतः थरटिए छिंकी थांती एवं अन्य के छिंकुथिबा समय रे दूर को चली जाइथांती। एमाने साधारणतः उत्तम स्वभाव रो होइथांती। एहा सह अन्य को सहायता करबाकू सदा आगभर होइथांती। दुई रे गेट इट डन एमिति किछि लोक थांती जो माने सब बेले बड़ पाटरे छिंकी थांती। सेही परि व्यक्ति माने सबु काम खूब जल्दी जल्दी करबा सह खूब शीघ्र कौनसी निष्पत्ति मध्य ग्रहण करि पारथांती। से माने भल नेतृत्व ग्रहण करिबारे पारंगम मध्य अटंती। तीन रे राइट स्नेजर्स एमाने सबु क्षेत्र रे जणे उत्तम व्यक्ति अटंती। एमानक आचरण खूब मार्जित। एमानक व्यक्तित्व अत्यंत उच्च कोटीर। आहुरी केतक व्यक्ति थांती जे माने कि सब बेले छिंकिबा समय रे हाथ न दे टिश्यू पेपर किंबा रुमाल व्यवहार करथांती। एमान को राइट स्नेजर्स बोली कहा जाए। एमाने सब कथा बेस दायित्व सहकारे ग्रहण करबा सह प्रत्येक कार्य को सविचार रूपे पूर्ण करथांती। ताहा छड़ा से माने सब कथा भल भाबे चिंता को मध्य करथांती। चारि रे एंथुजियास्टिक स्निकर एमानक संख्या संसार रे सबुठारु बेसी। एमाने समस्त दृष्टि आकर्षण करिबारे सफल होइथांती। एमाने खूब मेलापी स्वभाव होइथांती एवं अन्य को खूब शीघ्र प्रभावित करिपारंती। तेबे आज तो जानले छिंकरु केमिति गोटे व्यक्तिर विशेषत्व विषय जानि परिबे। तेबे आज पई एतिकी पुणी देखाबो आगामी अध्याय रे एक नुआ एपिसोड रे। जदि आपन के वीडियोटी पसंद आसिला तेबे याकु लाइक शेयर एवं सब्सक्राइब करंतु एवं आम चैनल रे कमेंट करिया पे जमार भी भूलंतु नहीं। धन्यवाद।